को स्टूडेंट हमारे सोहेल, इनको हम जैक चेंज करना सिखाते हैं। तो ये पेस्ट लगाएंगे, पहले इस पर लगाइए। ये हमारी नॉर्मली मोबाइल की पीसीबी है, नीचे का जो बोर्ड होता है हमारा बी टू बोर्ड। ठीक है, अब गन मशीन से ये इसको रिमूव करेंगे। थोड़ा पास से करो। ये नॉर्मली हीट दे रहे हैं जैक को, ताकि ये इसका डिसोल्ड हो सके। जो सोल्डर लगाया हुआ है हमने जैक पे, ये डिसोल्ड हो सके और ये नॉर्मली बाहर आ जाए हमारा। ये देखिए, ये कितनी नॉर्मली प्यार से मुश्किल से 5 सेकंड में बाहर आ गया है ये। अब हम इसमें क्या करेंगे, अब अगला काम है हमारा इसको क्लीन करना। बात आता है, चलो हो गया। ये थिनर है हमारा, थिनर से हम इसको बोर्ड को क्या करेंगे, क्लीन कर लेंगे। डिसमेंटलिंग फर्दर चलते रहेगा।